નમસ્કાર દર્શક મિત્રો મિરર ઓફ ધર્લ્ડ ન્યુઝમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે એસએસજી હોસ્પિટલમાં બે રેસિડેન્ટ તબીબ વચ્ચે બોલાચાલી બાદ મારામારીની ઘટના બની મધ્ય ગુજરાતની સૌથી મોટી હોસ્પિટલ એટલે વડોદરા શહેરની એસએસજી હોસ્પિટલ કે જ્યાં દરરોજના હજારો દર્દીઓ વડોદરા શહેર જિલ્લા ઉપરાંત રાજ્ય તથા અન્ય રાજ્યોમાંથી સારવાર અર્થે આવતા હોય છે અહીં આજરો સર્જિકલ વોર્ડમાં બે રેસિડેન્ટ તબીબો વચ્ચે પ્રિન્ટ કાઢવા જેવી નજીવી બાબતે બોલાચાલી બાદ મામલો વિચકતા મારામારી થઈ હતી ડોક્ટર રુહુલ અલી સૈયદને ડોક્ટર મુજબ છેલ્લા એક વર્ષથી કોઈને કોઈ કારણસર ઝઘડો કરતો હતો આજની ઘટનાને પગલે ડોક્ટર રુહુલના કાકા પણ હોસ્પિટલમાં દોડી આવ્યા અને આ સમગ્ર મામલે રુહુલ અલી સૈયદે હોસ્પિટલ સુપરિન્ટેન્ડન્ટને તથા ડોક્ટર સમીર વિરુદ્ધ પોલીસ ફરિયાદ કરી છે मेरा भतीजा है वो और ये एस में आर वन की पोजीशन पे है और एक साल हो गया है और इसके जो कलीग है उसके साथ पहले से ही इसका प्रॉब्लम चल रहा था और ये लड़का ऐसा है नहीं सीधा लड़का है कभी किसी को बोलता है और हम भी कैरियर कॉन्शियस लोग हैं तो कैरियर के हिसाब से हम कुछ नहीं बोलते थे लेकिन आज हद हो गई हाइट हो गई तो उसको धक्का मारा एसॉल्ट किया है और उसको पेन से पेन से वो करा है और हाथ में भी मारा है और कमर यहाँ भी है रीप पे भी लगा हुआ है रीप पे भी लगा हुआ है तो उसके हिसाब से हमको ऐसा लगा कि अब एक्शन लेना जरूरी है बाकी अभी तक हम कुछ नहीं कर रहे क्या, थे हम चाहते हैं कि बस उसको इंसाफ मिले कि बच्चे को कुछ भी करके यानी ऐसा हो गया अभी तीन साल है वो बच्चे के तीन साल है वो ऐसे स्पॉइल ना हो जाए ऐसे कोई स्टोल करता रहेगा तो वो पढ़ाई छोड़ देगा अपनी और कुछ नहीं हाँ हमला किया है उसने शर्ट का आप देखो शर्ट फटा हुआ है पूरा शर्ट फटा हुआ है और लगा हुआ है पेन मारी हुई है वो आप अभी पेश कर रहे हैं हम परवेज सही कौन सी ड्यूटी पे और आज क्या हुआ हाँ मैं डॉक्टर रूबुल अली सैयद अभी सर्जरी एसएसजी हॉस्पिटल में सर्जरी रेजिडेंट फर्स्ट ईयर रेसीडेंट और आज सुबह अराउंड नौ बजे मैं जब हमारे जो बोर्ड के पास से कंप्यूटर रूम है वहाँ पे प्रिंट निकाल रहा था और मेरा कलीग डॉक्टर समीर वो आए थे और उन्होंने मुझे धक्का दिया और उससे मुझे हाथ और छाती पे चोट डॉक्टर समीर समीर का लगा आपको था। था। उनका स्टार्टिंग से ही मेरे साथ इशू रहा है वो हमेशा बहुत गलत गंदी एक साल से हम लोगों ने साथ में ज्वाइन किया था और तब से ही उसको मेरे अगेंस्ट पता नहीं कुछ प्रॉब्लम था कि क्या था क्यों आपको इस तरह उसको ऐसा लगता था कि मैं काम नहीं करता था बराबर लेके झगड़ा हुआ मैं उसे भी प्रिंट निकालना था मैं ऑलरेडी निकाल रहा था बस तो इस इसी चीज के ऊपर तो मारा तो सिर्फ धक्का दिया धक्का दिया और फिर दाढ़ी खींच के दीवार के अगेंस्ट और जमीन को पचा पेन नहीं वो। हाँ वो पेन से निशान लगाया मेरी पेन लीक हो गई मेरे साथ का ही सर्जरी ने, ने हाँ मैं बस ये चाहता रहा हूँ कि तो उसको जो हमारे सुपीरियर्स हैं उनके हिसाब से और प्रॉपर लीगल एक्शन ली जाए और कुछ पुलिस की है यस नहीं लड़का आपके रैकिंग को सीनियर करते है कलीग कहाँ करता है बट अब बहुत ज्यादा कर रहा है इसके लिए ज़रूरी है इसको लाइट में लेना और ऑफिशियली बताना क्योंकि एक साल से वो मुझे परेशान कर रहा है और वो भावना करता है जहाँ तक मुझे आई डिप्रेशन मेरी गोली चल रही है डिप्रेशन का नमस्कार डॉक्टर हूं मैं